इस गोल्ड को ढूंढने वाले को मिलेंगे पूरे 5 लाख। तो बताओ कौन ढूंढेगा उस गोल्ड को? मैं ढूंढूंगी। हाँ तो आकर ढूंढो। मैं देखूंगी यहाँ पर। अरे ये तो पर्ची निकला, गुलाब का गुलदस्ता लिखा है इसमें तो। हाँ तो ये लो गुलाब का गुलदस्ता। अरे वाह, इतना सुंदर गुलदस्ता। इसे अपने रूठे पति को दूंगी तो वो मुझे खुशी खुशी मेरे मायके भेज देगा। मुझे समझ नहीं आ रहा कैसे ढूंढूं मैं गोल्ड को। ऐसे हाथ घुसाकर निकालो, चाहे जो निकल जाए। हे सौतेली माता, कुछ अच्छा ही निकलवाना। अरे इसमें भी पर्ची निकला।